नमस्ते, हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी चाकुरेश आर्ट एंड क्राफ्ट में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए क्रोशेट का ब्रेसलेट लेके आई हूँ और हम ये शुरू करें उससे पहले मैं आप लोगों को फिर से याद दिला दूं कि मेरे हर वीडियो के एंड में आपको एक यूजफुल टिप मिलती है। उसके लिए आप मेरा हर वीडियो एंड तक जरूर देखें और साथ ही अपने आप को अपडेट रखने के लिए मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल के बटन पे भी क्लिक करें और वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें लाइक और शेयर भी करें। साथ में फेसबुक पेज भी लाइक और फॉलो करें। और दोस्तों, मेरे वीडियोस में जो भी मटेरियल मैं यूज करती हूँ उसमें से अधिकतर मटेरियल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखी वेबसाइट के लिंक पे मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज जो हम क्रोशेट से ब्रेसलेट बना रहे हैं उसके लिए हमें चाहिए ये क्रोशेट थ्रेड, क्रोशेट और 2 साइज के बीट, एक ये बड़ा बीट और कुछ छोटे बीट। अब हम सबसे पहले एक लूप बना के क्रोशे पे लेंगे, उसके बाद 3 चेन्स बनाएंगे। अब ये बीड हम इससे अटैच करेंगे। क्रोशे को बीड में इंसर्ट करके ये थ्रेड क्रोशे में फंसा के निकाल लेंगे और अब इस लूप को क्रोशेट पे पहले से जो लूप है उसमें से निकाल लेंगे। अब इसके बाद हम 5 चेन्स बनाएंगे। ये चेन हम बीट के साइज के हिसाब से बनाएंगे, मतलब बीट का जो दूसरी साइड का होल है वहाँ तक ये चेन्स पहुँच जानी चाहिए। अब हम बीट को दोनों साइड से इसमें अटैच करेंगे। उसके लिए हम क्रोशे को बीट के दूसरी साइड से भी इंसर्ट करके लूप बना के निकाल लेंगे और इस लूप को क्रोशे वाले लूप से निकाल लेंगे। अब 2 चेन और बनाएंगे। उसके बाद सबसे पहली जो चेन थी उससे इसको एक स्लिप स्टिच से अटैच कर लेंगे, जिससे बीट के चारों तरफ एक रिंग बन जाएगा। अब ये जो चेन का रिंग बन गया, इसमें हम 20 ट्रबल्स बनाएंगे। 10 ट्रबल्स दोनों साइड बनाएंगे जिससे राउंड प्रॉपर बन जाए। सबसे पहले 2 चेन्स बना के स्टार्ट करेंगे और इन चेन्स को भी हम एक ट्रबल की तरह ही काउंट करेंगे। ट्रबल्स बनने के बाद फर्स्ट ट्रबल से इसको ज्वाइन करके क्लोज कर देंगे। ये एक सर्कल तैयार हो गया। अब फिर से 2 चेन्स बनाएंगे और इसमें हम छोटे वाले बीड्स अटैच करेंगे। अब नीचे भी एक स्पेस छोड़ के सेकेंड ट्रबल में हम फिर से एक ट्रबल बनाएंगे। इसी तरह ये सर्कल भी पूरा कर लेंगे। हर ट्रबल के बाद एक एक मोती इंसर्ट करते जाएंगे। इस तरह ये 10 बीड्स इसमें लग जाएंगे और लास्ट में फिर से इसे स्लिप स्टिच से अटैच करके क्लोज कर देंगे। अब हम यहाँ पे 4 चेन्स बनाएंगे। उसके बाद दोनों बीड्स के बीच में जो ट्रबल है वहां से इसको एक स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। उसके बाद फिर 4 चेन्स बनाएंगे, फिर नेक्स्ट बीड के बाद वाले ट्रबल में उसको अटैच करेंगे। इसी तरह ये राउंड पूरा कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह ये बनता जाएगा। अब इन चेन्स में हम ट्रबल्स बनाएंगे। सबसे पहले एक हाफ ट्रबल बनाएंगे, फिर एक ट्रबल बनाएंगे, फिर एक डबल ट्रबल बनाएंगे, फिर ट्रबल और फिर एक हाफ ट्रबल। उसके बाद नेक्स्ट चेन में सेम चीज रिपीट करेंगे। इसी तरह हम ये पूरा सर्कल कंप्लीट कर लेंगे। देखिए, इस तरह एक ये फ्लावर तैयार हो गया। अब हम इसमें दोनों साइड स्ट्रैप्स बनाएंगे। उसके लिए सबसे पहले हम चेन बनाएंगे और ये चेन हम अपनी रिस्ट के साइज के हिसाब से बनाएंगे। अभी मैंने यहाँ 30 चेन्स बनाई हैं। अब आगे की 2 चेन्स छोड़ के हर चेन में एक एक ट्रबल बनाते हुए वापस आ जाएंगे। लास्ट ट्रबल बनाने के बाद इसको फ्लावर से एक स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। अब इसको टर्न करके सबसे पहले 2 चेन बनाएंगे। फर्स्ट ट्रबल छोड़ के सेकेंड ट्रबल से हम इसको एक स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। उसके बाद उस पे 3 चेन वाला पिकॉट बनाएंगे। फिर 2 चेन्स बनाएंगे और नीचे भी 2 ट्रबल्स छोड़ के थर्ड में फिर से पिकॉट बनाएंगे। इसी तरह हर 2-2 ट्रबल के बाद हम पिकॉट बनाते जाएंगे और ये पूरी रो कंप्लीट कर देंगे।
अब यहाँ टर्निंग पे हम एक एक ट्रबल ही छोड़ेंगे जिससे इसका शेप प्रॉपर आ जाए। अब लास्ट में फिर से इसको स्लिप स्टिच से फ्लावर से अटैच कर देंगे। इस थ्रेड को कट करके क्रोशे से अंदर दबा देंगे। अब हम बिल्कुल इस स्ट्रैप के अपोजिट डायरेक्शन में फिर से थ्रेड अटैच करके सेम स्ट्रैप उस साइड भी बना लेंगे। अब हम इस एंड पे इसमें एक मोती सुई धागे से स्टिच कर देंगे। क्रोशेट की वीविंग बहुत लूज होती है, ये नॉट उसमें से निकले नहीं, इसलिए हम ये निडल को इन दोनों थ्रेड के बीच में से निकाल लेंगे। ये देखिए, दो ट्रबल्स के बीच में से हम मोती को निकाल लेंगे तो ये बंद हो जाएगा। देखिए, एक सुंदर ब्रेसलेट तैयार है। तो देखा दोस्तों आपने, बन गया ना एक खूबसूरत सा ब्रेसलेट। दोस्तों मेरी यही कोशिश रहती है कि हर वेडनेसडे को मैं आपके लिए एक बिल्कुल नया आइटम लेके आऊँ। अब नेक्स्ट वेडनेसडे से मैं आप लोगों के लिए कुछ क्रिसमस क्राफ्ट लेके आने वाली हूँ, तो देखना ना भूलें। अब नंबर आता है आज की टिप का। दोस्तों ठंड तो बढ़ती ही जा रही है और ठंड में हमें बच के रहना बहुत जरूरी है और बहुत सारे छोटी छोटी चीजों के अगर हमें घरेलू उपाय मालूम हो तो हमें बार बार डॉक्टर की नहीं मांगना पड़ता। आज भी मैं ऐसे ही आपको एक घरेलू उपाय बता रही हूँ। ठंड में जो चेस्ट में कफ जमा हो जाता है उसमें सरसों का तेल और नमक बहुत फायदेमंद। ये आप बच्चों के लिए भी यूज कर सकते हैं और बड़ों के लिए भी। सरसों के तेल में बिल्कुल बारीक पिसा नमक, जिसे हम कपड़छन कहते हैं, वो मिला के उसको थोड़ा गर्म करें और चेस्ट पे मालिश करके ओढ़ के सो जाएं। लेकिन दोस्तों इसमें एक चीज जरूर ध्यान रखिएगा कि नमक मोटा या दरदरा पिसा हुआ नहीं हो, एकदम बारीक पिसा हो जिससे मालिश करने में वो चुभे नहीं। आजमा के देखिए, बहुत फायदा हो। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में एक नए क्रिसमस क्राफ्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्ते, बाय। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।